एक दिन बाहर बहुत गर्मी हो रही थी तो प्रिया दरवाजा बंद करने की बजाय चेन लॉक लगाकर सो गई और आधी रात को एक आवाज से उसकी नींद खुली और उसने देखा कि एक क्रीपी होमलेस आदमी चेन सॉ से उसके दरवाजे की चेन को काट रहा था। ये देखकर वो बड़ी तेज चिल्लाई, जिससे उसका भाई बेसबॉल का बैट लेकर आया और उसने क्रीपी आदमी से कहा, मरना चाहते हो क्या बे? फिर क्रीपी मैन ने जवाब दिया कि एक बार चेन कट जाने दो, फिर मैं बताता हूँ कि कौन मरेगा। उसके चेन काटने से पहले ही प्रिया ने पुलिस को कॉल कर दिया और वो अरेस्ट हो गया। प्रिया आज भी सोचती है कि अगर वो चेन को काट देता तो उनके साथ क्या